नमस्कार दोस्तों। आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, जो कि मैक्सिमम पेरेंट्स का क्वेश्चन रहता है। और मैक्सिमम बच्चे 6 महीने से लेके और फिर स्कूल एज तक इस प्रॉब्लम से परेशान रहते हैं। और ओपीडी में जितने भी पेशेंट हमारे पास आते हैं उसमें 50% पेशेंट यही होते हैं। शायद आप लोग समझ गए होंगे, क्योंकि खांसी जुकाम की सीरीज चल रही है, तो आप भी समझ गए होंगे कि किस बारे में बात करने जा रहा हूँ। तो ये बात है कि जो छोटे बच्चों को बार बार वायरल इन्फेक्शन होते रहते हैं, गला खराब हो गया, खांसी जुकाम हो गया, गले में दर्द हो गई, छींकें लग पड़ी, ठीक है, आवाज़ चेंज होगी, गला बैठ गया, उसके बाद कान में दर्द होगी, कान कान और गले में प्रॉब्लम हो रही है। तो ये सारे जो प्रॉब्लम्स हैं वो ऑलमोस्ट आपस में जुड़ी हुई हैं और लगभग वायरल होती हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। और इसके अलावा कुछ सांस की दिक्कत वाली प्रॉब्लम भी होती है, जिसमें सांस की दिक्कत भी साथ में होती है। तो अगर हम देखा जाए तो ये सबसे बड़ा चंक है हमारे पास ओपीडी में आने वाला। और ये सबसे कॉमन पेन पॉइंट है पेरेंट्स के लिए कि बार बार क्यों होता है। तो समझते हैं कि बार बार क्यों होता है। तो सबसे पहले तो जब तक बच्चा 6 महीने का होता है यूजली, तब तक वो मदर फीड पे होता है, प्लस सिर्फ मदर फीड पे होता है, प्लस उसमें मैटरनल एंटीबॉडीज होती है। तो ज्यादातर 6 महीने तक बच्चे सारे ही लगभग ठीक रहते हैं, अनटिल अनलेस उनको इंटरनल दिक्कत हो या किसी और कारण से वो कमजोर हो या लो बर्थ वेट हो। उनमें इम्यूनिटी जिनमें कम होगी उनमें जल्दी बीमारी हो सकती है। नहीं तो 6 महीने तक ज्यादातर बच्चा बीमार नहीं होता, कि वो ब्रेस्ट फीडिंग पे है और वो एक नॉर्मल बच्चा है, जो कि उसमें कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं हुई है। ठीक है, तो हम उन्हीं बच्चों की बात कर रहे हैं। कॉम्प्लिकेशन जिनमें प्रोन होती हैं उनकी बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनके लिए अलग डिफरेंट सीरीज चलेंगी कि जो इम्यूनिटी के लिए प्रॉब्लम्स हैं उनमें क्या प्रॉब्लम होती है। छोटा मोटा मैं इसमें कवर करूंगा, बट रूटीन जो नॉर्मल 95% बच्चे होते हैं जिनको और कोई दिक्कत नहीं होती, उन बच्चों को भी 6-8 महीने के बाद खांसी जुकाम गला खराब होना स्टार्ट होता है, थोड़ा थोड़ा थोड़ा। कभी फैमिली में फंक्शन हुआ, कभी भीड़ भीड़ में गए, कभी कोई घर में ऐसा आ गया व्यक्ति जिसको इन्फेक्शन था, उसने बेबी को पकड़ लिया, या किसी को घर में एक को इन्फेक्शन हुआ एक से दूसरे को, तो बच्चे को भी हो जाता है। या स्कूल में जाने वाले बच्चे हैं उनको बार बार इन्फेक्शन होता है, तो अगर छोटा बच्चा है तो उसको भी हो जाता है। ठीक है। थोड़े बड़े बच्चे की बात करें कि बच्चा अगर 2-3 साल का हो गया, प्ले स्कूल या स्कूल जाना शुरू किया, तो वो ज्यादा बीमार होता है। बिकॉज क्यों? क्योंकि घर में वो कम बीमार होगा, कम एक्सपोजर होगा। घर से बाहर जैसे ही जाता है, स्कूल जाएगा, बस में जाएगा, स्कूल के बच्चों के साथ मिलेगा, क्लास में बच्चे जो होते हैं, तो ऑलमोस्ट 20 to 50% बच्चे जो हैं ज्यादातर किसी न किसी वायरल इन्फेक्शन से ग्रसित होते हैं हर टाइम। इसलिए वो एक से दूसरे को तीसरे को, और वो साइकिल चलता रहता है और उनको बार बार वायरल इन्फेक्शन होते रहते हैं। ठीक है। तो ये देखा गया है कि साल में 6-8 इन्फेक्शन जो हैं स्कूल गोइंग बच्चों को हो जाते हैं, कभी कभी 10 से 12 इन्फेक्शन भी हो जाते हैं। तो आप ये कह सकते हो कि महीने में लगभग एक बार बच्चे को इन्फेक्शन हो सकता है। और इन्फेक्शन तब ज्यादा होते हैं जब एक्चुअली में वायरल सीजन चल रहा होता है, जो सीजन चेंज हो रहा होता है। काफी सारे बच्चे वायरल इन्फेक्शन से पीड़ित होते हैं। एग्जाम टाइम जब आता है तब स्ट्रेस बढ़ जाता है, तब बच्चों को ज्यादा इन्फेक्शन होता है। मौसम चेंज होता है, कोई भी जब फंक्शंस का सीजन चलता है, शादियों का सीजन चलता है, उनमें बच्चे ज्यादा बीमार होते हैं। बिकॉज ज्यादा ज्यादा इकट्ठे होंगे लोग, ज्यादा क्लोज रहेंगे। इवन सर्दियों में या बरसातों में ये इन्फेक्शन ज्यादा होते हैं। तो ये कारण होता है कि बच्चों को बार बार इन्फेक्शन होता है। इससे परेशान नहीं होना होता है। बहुत सारे पेरेंट्स बहुत परेशान हो जाते हैं। अगर आपका बच्चा 3 से 4 दिन में ठीक हो जाता है, वो वायरल इन्फेक्शन था, विदाउट एंटीबायोटिक, विदाउट एनी और एक्स्ट्रा एफर्ट, सिर्फ आपने पैरासिटामोल दिया, अगर बुखार आ रहा है आपने सिर्फ डिकंजेस्टेंट दिया, ठीक है, उससे ठीक हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ बच्चों को एलर्जीज होती हैं, उनको एलर्जी राइनाइटिस होता है, उनको छींकें बहुत ज्यादा आएंगी, ठीक है, उनको कई बार अस्थमा भी होता है। या छोटी उम्र के बच्चे जो 6 साल तक के होते हैं उनको वायरल के साथ साथ वीजिंग हो जाती है, जो कि अस्थमा की तरह ही प्रेजेंट करती हैं। तो अगर वो कभी साल में एक आधी बार हो रहा है या 2 साल बाद हो रहा है, तो मे भी वो अस्थमेटिक ना हो बच्चा, वो जस्ट एक वायरल एसोसिएटेड वीज हो। लेकिन अगर बच्चे को हर सीजन में प्रॉब्लम हो रही है और हर बार उसको आपको ब्रोंकोडायलेटर देना पड़ता है, चाहे वो इनहेलर्स के थ्रू देना पड़े, चाहे वो नेबुलाइजर के थ्रू देना पड़े, तब हो सकता है कि वो बच्चे को आस्थमेटिक हो। तो उसमें ब्रोंकियल अस्थमा का ट्रीटमेंट चलता है। और उसमें भी अलग अलग टाइप्स रहते हैं। अस्थमा का टॉपिक हम डिटेल में लेंगे बाद में, एलर्जिक राइनाइटिस का टॉपिक हम बाद में लेंगे, ठीक है।
और क्या प्रॉब्लम हो सकती है कि गले का इन्फेक्शन हो सकता है, गले में फ्रेंजाइटिस होता है कि गला लाल हो गया है, टॉन्सिलाइटिस होते हैं, 2 टॉन्सिल होते हैं वो बढ़ जाते हैं, कई बार बाहर भी दिखते हैं, कई बार उनमें पस पड़ी होती है। जब पस पड़ेगी तो मतलब वो एंटीबायोटिक देनी पड़ेगी, वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ठीक है। अदरवाइज लाल हैं, बड़े हैं, तो उसके लिए यूजली एंटीबायोटिक की जरूरत नहीं पड़ती है पहले 3-4 दिन में। तो अगर उसमें ठीक होने लग जाता है दैट मीन्स कि वो वायरल था, वो ठीक हो जाएगा। सो हमें समझना है कि क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। कुछ बच्चे ज्यादा प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो उनको आप ये है कि उनको हो सकता है मसूड़ों में प्रॉब्लम हो, गम्स में ब्लीडिंग होती हो, या वो बच्चे बहुत ज्यादा मीठा खाते हो, जंक फूड खाते हो, ठीक है, उनको भी ज्यादा दिक्कत होती है क्योंकि गले में इंजरी हो जाती है उन चीजों से और इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है। दोस्तों एक प्रॉब्लम और होती है लेरेंजाइटिस, जैसे कि क्रूपी कफ होता है उसमें थोड़ा, ये ब्रासी कफ होता है, ठीक है। तो लेरेंजियो ट्रैकियोब्रोंकाइटिस होगा तो उसमें क्रूपी कफ हो तो हु करके एक आवाज आती है, जब बच्चा सांस छोड़ता है तो ऊ एक थोड़ी सी आवाज आती है, ठीक है। तो वो सांस लेने सांस छोड़ने के साथ आवाज आती है, तो उसका ट्रीटमेंट थोड़ा सा डिफरेंट रहता है। इन सब चीजों को बारी बारी टेक अप भी कर लेंगे, लेकिन ये मैं चीज बता रहा हूँ कि सब इसमें ही आता है जो बार बार इन्फेक्शन होता है। ये चीजें कम होती हैं जो मैं बीच में आपको स्पेसिफिक पॉइंट बता रहा हूँ। ज्यादातर गला खराब हो गया, नाक नाक से पानी बह रहा है, छींकें आ रही हैं, गले में दर्द हो रही है, ठीक है, इतना ही होता है। साथ में शरीर में दर्द हो रही है, पेट खराब हो गया, आंखों में से पानी आ रहा है। जब 2-3 सिस्टम इन्वॉल्व हो रहे हैं कि गला खराब हो रहा है, पेट खराब हो रहा है, आंखों से पानी आ रहा है, दर्दें हो रही हैं, तो समझ लेना चाहिए कि वायरल इन्फेक्शन है और यूजली ये 2-3 से 5 दिन में ठीक हो जाएगा और हमें एंटीबायोटिक नहीं शुरू करनी है। बहुत बार क्या होता है, पेशेंट हमारे पास आता है तीसरे चौथे दिन और एंटीबायोटिक पहले से खिला रहा होता है, हमारे पास ना तो ये चॉइस बचती है कि उसको ये बोलेंगे एंटीबायोटिक मत खिलाओ, तो उसको फिर हमें एंटीबायोटिक कोर्स को पूरा करना पड़ता है, बहुत बार डोजेस पूरी नहीं होती। तो प्रेफरेबली अगर अपने आप कोई दवाई देनी है, तो मैंने पहले भी कई वीडियोज में बताया है कि आप पैरासीटामोल दे सकते हो, डिकंजेस्टेंट दे सकते हो, एंटीएलर्जिक दे सकते हो, लेकिन इससे ज्यादा मत दीजिए। इससे ज्यादा आप डॉक्टर के पास दिखा के डिसाइड करिए कि एंटीबायोटिक की जरूरत है कि नहीं है। डॉक्टर बेटर एक जजमेंट कर सकता है कि आपके बच्चे को एंटीबायोटिक चाहिए कि नहीं चाहिए। अगर साल में 10 बार आपके बच्चे का गला खराब हो रहा है या कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है गले से रिलेटेड या इस तरह के वायरल हो रहे हैं, तो उसमें से सिर्फ 1 या 2 बार ही एंटीबायोटिक की जरूरत पड़ती है, ठीक है। फिर एक होता है जिसमें सांस की दिक्कत ज्यादा होती है, छोटे उम्र में उसको ब्रोंकियोलाइटिस बोला जाता है, तो वो भी वायरल इन्फेक्शन होता है, रेस्पिरेटरी सिंसिटिव वायरस होता है जिसकी वजह से ब्रोंकियोलाइटिस होता है। तो कई बार ये 3 महीने के बच्चे को पकड़ लेता है, कई बार उससे छोटे बच्चे को जो जिनको थोड़ी प्रॉब्लम रही होती है, ज्यादातर ये 6 महीने से लेके 3 साल तक ज्यादा होता है। और इसमें हमें पानी का भाप भी देना होता है और कुछ और दवाइयाँ होती है जिनका भाप देना पड़ता है, तो वो नेबुलाइज करते हैं हम उस दवाई से, ठीक है। तो अगर उसकी जरूरत पड़ती है तो वो डॉक्टर डिसाइड करेगा। क्रूप मैंने बता दिया आपको। एक चीज और है निमोनिया, वायरल निमोनिया भी हो सकता है, बैक्टीरियल निमोनिया भी हो सकता है, लेकिन अगर डॉक्टर को लगता है कि निमोनिया, तो वो एक्सरे भी कराता है, ब्लड टेस्ट भी कराएगा, या उसको लगता है कि कुछ ऐसा इन्फेक्शन है जिसमें अंदर कहीं भी पस है ना, क्विंसी होता है, बहुत सारी और चीजें होती हैं, वो हम इस टॉपिक में नहीं ले रहे हैं क्योंकि वो कभी कभी होता है, किसी किसी को होता है, वो रूटीन में बार बार नहीं होता है। किसी को अगर साल में 2 से 3 बार निमोनिया हो रहा है तो फिर उसको इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है ऐसा क्यों हो रहा है, एक्चुअल कंफर्म निमोनिया अगर हो रहा है तो। बहुत बार क्या होता है, बच्चों को वीजिंग हो रही होती है, नेबुलाइज किया जाता है, उसके लिए एडमिट किया जाता है, उसको भी पेरेंट्स जो है निमोनिया बोलते हैं। जब हम उनसे कागज मंगवाते हैं, उनसे रिपोर्ट्स मंगाते हैं, तो पता चलता है कि उसको ब्रोंकिलाइटिस था या उसको वीज एसोसिएटेड अपर रेस्पिरेटरी लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन था। तो वो निमोनिया नहीं था ना, वो या तो वायरल की वजह से था या वो अस्थमेटिक पेशेंट है, तो वो भी समझना जरूरी है। 6 से 8 एपिसोड बच्चों को वायरल अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के हो सकते हैं साल भर में। इससे ज्यादा हो रहे हैं तो मे बी थोड़ा इम्यूनिटी इशू हो, ठीक है। बच्चे का अगर वेट ठीक बढ़ रहा है, बच्चा खाना ठीक खा रहा है, बच्चे की एक्टिविटी ठीक है, बच्चा 3 से 5 दिन में ठीक हो जाता है और उसके बाद 6-8 दिन 10 दिन ठीक रहा, फिर से दोबारा पकड़ ली, तो मे बी स्कूल में उस टाइम इन्फेक्शन चला हुआ है तो जल्दी पकड़ रहा है। फिर हो सकता है वो 2-3 महीने ठीक रहे, फिर 2-3 महीने सीजन चेंज हुआ, फिर बीमार हो गया। तो उसको बहुत प्रॉब्लम नहीं गिनना है जब तक कि आपके बच्चे की ग्रोथ सही हो रही है, ठीक है। फर्स्ट 6 मंथ में यूजली नहीं होता है, वो मैंने पहले बता दिया, मेटरनल एंटीबॉडीज होती हैं, इसलिए वो बच्चे फर्स्ट 6 मंथ बचे रहते हैं। स्पेशली जो सिर्फ और सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग पे होते हैं वो ज्यादा अच्छी तरह से इन इन्फेक्शन से बचे रहते हैं। जिनको पहले से ही ऊपर का दोष शुरू कर देते हैं कुछ लोग, ये किसी कारण से करना पड़ता है, उनमें इन्फेक्शन ज्यादा होते हैं। किसी का आईसीयू निक्कू में स्टे रहा होता है, उनमें इन्फेक्शन ज्यादा हो सकते हैं। किसी की इम्यूनिटी कम हो, उनमें इन्फेक्शन ज्यादा हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा एक बहुत प्रॉब्लम है जो मैं अपने पेशेंट्स में देखता हूँ, लेकिन पेशेंट एक तो खुल के बोलते नहीं है, बोलते भी हैं तो उसको वो टैकल करना नहीं जानते हैं, बिकॉज क्योंकि घर में स्मोक होता है किसी न किसी कारण से, या तो धूप अगरबत्ती का स्मोक होता है जो पूजा के लिए
यूज करते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट उन लोगों से कि अगर आपको धूप अगरबत्ती करनी है तो आप घर से बाहर ही करिए उसको, और बेटर है घर में जो आपने पूजा करनी है, जो प्रेयर करनी है, उसके लिए आप सिंपल जो दीपक होता है, घी का दीपक, है ना, वो जला लीजिए। आप धूप अगरबत्ती ना करिए, बिकॉज एक धूप अगरबत्ती में जो स्मोक आता है वो सिगरेट के स्मोक के बराबर ही होता है, नुकसान उतना ही करता है ना। और दूसरा ये कि सेकेंड हैंड स्मोक बहुत घरों में, या तो पेरेंट्स या कोई ना कोई रिलेटिव या ग्रैंड पेरेंट्स, ज्यादातर, कुछ अब धीरे धीरे कम हो गया है लेकिन स्टिल बहुत सारे घरों में स्मोकिंग होती है। और अगर घर में स्मोक हो रहा है तो एक हाथ में बच्चा पकड़ा होता है, दूसरे हाथ में से स्मोक कर रहे होते हैं। तो अगर एक अडल्ट एक सिगरेट पीता है तो उस साथ में बैठे जो बच्चा है वो कम से कम 2 या 3 सिगरेट के बराबर धुआं पी जाता है। तो आप सोच लीजिए कि उस बच्चे का क्या हाल होता है, उसको कितना पॉल्यूशन मिलता है। ठीक है। उसके बाद अगर पॉल्यूटेंट है बहुत ज्यादा, तो पॉल्यूटेंट सिर्फ ये नहीं होता कि जो बाहर ही है, घर में भी अगर चूल्हा जल रहा है अंदर, घर के अंदर ही है वो चूल्हा, अलग से रसोई नहीं है, ठीक है, ऊपर से अगर क्योंकि अभी भी बहुत से जगह पे चूल्हा यूज होता है, ठीक है। सेकंड, अगर वो धुआं अंदर रहता है, प्लस अगर घर में बहुत ज्यादा रूम फ्रेशनर, एयर फ्रेशनर, वो परफ्यूम पाउडर्स, ये सब आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस यूज की जा रही हैं, वो भी पॉल्यूशन का ही काम करता है। ठीक है। बहुत सारे चीजें हैं जो हम लोगों को पता नहीं है लेकिन पोल्यूशन का काम करता है। इवन जो आजकल बने बनाए फर्नीचर आता है उनमें जो पेंट होता है उससे भी वही पार्टिकल निकलते हैं जो पोल्यूशन या इरिटेटिंग गैसेस देता है। तो ऐसे पेंट्स जहाँ हुए हैं, जहाँ रिसेंटली पेंट हुआ है, जहाँ रिसेंटली डिस्टेम्पर हुआ है, कोई सीमेंट का काम चल रहा है, कोई कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है घर के अंदर, तो वो सब पॉल्यूशन है, उसमें भी बच्चे ज्यादा बीमार होते हैं। ठीक है। बॉटल फीडिंग कराते हैं, बहुत बड़ा रिस्क है बच्चों को बीमार करने के लिए। पैसिफायर का यूज करते हैं, पैसिफायर से एक निप्पल सी लेके बच्चे के मुंह में दबाए रखते हैं, कई बार उसमें कुछ लिक्विड सा भरा होता है जिसको कहते हैं शहद है। वो सब चीजें सही नहीं है, उससे बीमारी ही बढ़ती है। उसके बाद माल न्यूट्रिशन, अगर बच्चा जो है सही से खाना नहीं खाता है, वेट उसका अपने नॉर्मल वेट से 80% से भी कम है, तो वो रिस्क पे है जब बार बार बीमार होने के लिए। ठीक है। तो ये कुछ रिस्क फैक्टर थे जो डिस्कस करना जरूरी थे। अगर ये फैक्टर्स हैं तो इनको, इनमें से जो आप टैकल कर सकते हैं उनको टैकल करिए। ठीक है। जंक फूड अगर बच्चे बहुत खाते हैं, फ्रिज से निकला हुआ खाना एकदम खा लेते हैं, ठीक है, तो उससे क्या होता है, गले में इंजरी होती है। जंक फूड में इतने केमिकल्स होते हैं और उसमें या तो बहुत ज्यादा सॉल्ट होगा, मसाला होगा, या शुगर होगी, तो वो गले को पकड़ लेता है, मतलब गले में इसकी कोटिंग होती है, उसमें इन्फेक्शन होना ईजी हो जाता है। उसके बाद मसूड़े से ब्लीड आ रहा है, मुंह में किसी भी तरह का अगर डेंटल इन्फेक्शन है, उसमें भी गला ज्यादा खराब होता है। तो अगर ऐसा है तो डेंटिस्ट को दिखाइए, अपना ट्रीटमेंट कराइए, ब्रशिंग करिए रेगुलरली, और इन्फेक्शन कम हो जाएगा। ठीक है। उसके बाद हमें और किस चीजों में कंसर्न होना कि बच्चे को बार बार इन्फेक्शन हो रहा है, प्लस बच्चे का वेट बढ़ना बंद हो गया, बच्चे को निमोनियाज हो रहे हैं बार बार। ठीक है। बच्चा ठीक ही नहीं हो रहा है, बच्चा स्कूल नहीं जा पा रहा है, अपनी एक्टिविटी नहीं कर पा रहा रेगुलर। तो जब रेगुलर एक्टिविटी कंटिन्यूसली हैम्पर होने लगे तो मतलब कुछ प्रॉब्लम है, उसका इन्वेस्टिगेशन होना जरूरी है। अगर बच्चा वायरल पकड़ रहा है, ठीक हो जा रहा है 3 4 5 दिन में, बहुत ज्यादा दवाई की जरूरत नहीं पड़ी आपको, सिर्फ पैरास्टामोल दिया आपने, डिकंजेस्टेंट दिया, उसके बाद आपने रिकवरी के लिए अगर कभी उनको मल्टीविटामिन या कोई और दवाई दी और वो ठीक रह रहे हैं, तो उसमें कंसर्न होने की जरूरत नहीं है। हो सकता है आपके बच्चे को 8 से 10 बार इन्फेक्शन हो जाए साल में, बट ज्यादातर स्कूल में डालने के 2 साल 3 साल तक ये ज्यादा होता है, फिर वो कम हो जाता है, फिर अडोलेसेंट एज में कई बार बढ़ जाता है। ठीक है। पहले 2 साल में भी कम ही होता है, लेकिन 6 महीने में बिल्कुल बहुत ही कम होता है। 6 महीने से 2 साल के बीच में फिर भी इन्फेक्शन होते हैं बच्चों को। तो दोस्तों, ये एक बहुत ही मेन कॉमन टॉपिक था जो बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट थी। बट उस टाइम डायरिया की सीरीज चल रही थी, कॉन्स्टिपेशन की सीरीज चल रही थी, फिर फीवर की सीरीज चल रही थी, तो इस टॉपिक को मैं उस टाइम ले नहीं पाया। अभी कफ एंड कोल्ड की सीरीज चल रही है तो मैंने ये टॉपिक अच्छे से ले लिया है। स्टिल इस टॉपिक में बहुत सारी चीजें हैं, लगभग 24 25 सब टॉपिक हैं जो मैंने बना रखे हैं कफ एंड कोल्ड के। ये 5वां वीडियो है, अभी 20 टॉपिक और आएंगे। होता क्या है, जब मैं एक ही टॉपिक ले रहा हूँ तो बहुत सारे लोग बोर हो जाते हैं कि सिर्फ कफ की बात कर रहा हूँ, डायरिया की बात कर रहा हूँ। तो अब थोड़ा सा इसमें और एक सीरीज को प्रेजेंट करने का मैंने नया मोड तैयार किया है, जिसमें एक वीडियो आपको आया करेगा कफ का, एक वीडियो आएगा जो बच्चों की पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड है, बिकॉज पिछले 2 हफ्ते में कम से कम 10 बच्चे ऐसे आ गए हैं जिनको पढ़ाई लिखाई में दिक्कत हो रही है।
बिकॉज ऑफ मैनी रीजन। एक तो वो बच्चे ज़्यादातर 8th to 12th के बीच के हैं या एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, एंट्रेंस एग्ज़ाम की, प्लस उन लोगों ने ऑनलाइन क्लासेस ले रखी हैं पढ़ाई के अलावा, अपने स्कूल की पढ़ाई के अलावा, या तो ऑनलाइन क्लासेस ले रखी हैं या कोई एक्स्ट्रा कोर्स ले रखा है, और वो उन चीज़ों को मैनेज नहीं कर पा रहे। उसके बाद उनके पास एक और प्रॉब्लम जो उनको आ रही है कि वो स्क्रीन के एडिक्टेड हो चुके हैं, मोबाइल से वो पढ़ते हैं लेकिन पढ़ते कम हैं, टाइम वेस्ट ज़्यादा होता है, तो वो सब सीरीज़ में कवर होने वाला है। प्लस एक और साइड बाय साइड टॉपिक आएँगे जो कॉमन क्वेश्चंस होते हैं, जैसे बच्चे अंगूठा क्यों चूसते हैं? बच्चे रात को क्यों जागते हैं? छोटे बच्चे रात को क्यों जागते हैं? ठीक है? उनकी नींद पूरी प्रॉपर्ली कब से आना शुरू होती है? इस तरह के छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं जो कॉमन टॉपिक्स हैं, पेरेंट्स पूछते हैं, खाने को क्या दें? खाने की जिद करते हैं। ऐसे मैंने सीरीज़ बना रखी है, लेकिन अभी उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस मिले हैं जो कवर होने बाकी हैं। तो अभी कम से कम 200-300 टॉपिक इकट्ठे हो गए हैं। कोशिश करूँगा कि आने वाले साल में ये 200-300 टॉपिक जो अब तक इकट्ठे हुए हैं, वो कवर हो जाएँ, क्योंकि तब तक और टॉपिक इकट्ठे हो जाएँगे। डिमांड बढ़ेगी डेफ़िनेटली। एक तो बेस बढ़ रहा है, लगभग 10,000 के आसपास हमारी सब्सक्राइबर की फैमिली होती जा रही है। तो उसके अलावा बहुत सारे लोग देखते हैं जो सब्सक्राइबर नहीं हैं, जो लोग कमेंट्स भेजते हैं। प्लस ओपीडी में पेशेंट आते हैं, वो भी इस तरह की क्वेश्चंस करते हैं। तो सीरीज़ अपने आप बिल्डअप होती जाएँगी। आपको कोई सीरीज़ चाहिए, आप भी क्वेश्चन भेजिए, कमेंट्स भेजिए और मेरे साथ बने रहिए। आई होप कि ये जो फॉर्मेट है, अगला फॉर्मेट अगले साल के लिए आपको पसंद आएगा। और प्लस मेरा एक और अभी तक जो टॉपिक्स थे कि जो हमारी प्रिंटिंग गाइडलाइंस हैं, वो मैंने एक्सपर्ट्स के साथ बैठ के डिस्कस करनी है, वो भी अभी पेंडिंग है। तो कहीं न कहीं ये सब चीज़ें पेंडिंग चल रही हैं, बिकॉज़ एक तो ओपीडी में अकेला होने की वजह से मेरे को जब टाइम मिलता है तभी मैं कंटेंट क्रिएट कर पाता हूँ। सेकंड, उसको अपलोड करने के लिए भी टाइम चाहिए, ठीक है? तीसरा, बहुत फ़ास्ट-फ़ास्ट पे अगर मैं देता हूँ तो उसको कंज़्यूम करना मुश्किल होता है। तो ये चलता रहेगा, अगले 20-30 साल तक चलता रहेगा और आपकी मैं हेल्प करता रहूँगा। आप मेरे साथ बने रहिए, क्वेश्चंस देते रहिए और अपने क्वेश्चंस पूछते रहिए। तो थैंक यू दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगले संडे फिर एक वीडियो लेके हाज़िर होऊँगा और वो कॉमन टॉपिक होगा और प्रोबेबली वो ये होगा कि बच्चे अंगूठा क्यों चूसते हैं? क्योंकि वो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत टाइम से वो पेंडिंग है, तो उसको मैं कवर करूँगा नेक्स्ट टाइम। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।